बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आप शनासी के साथ आप लोग की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम गुफ्तगू करेंगे बुर्ज असद यानी लियो की शख्सियत और किरदार के हवाले से। दायरा बुरूज में बुर्ज असद नहायत ताकतवर और असर आफरीन है। सूरज आपका हाकिम स्यारा है और इस नाते सारी दुनिया को आपके कदमों में होना चाहिए। आपसे अजीम कारनामों, शानदार और हैरत अंगेज़ कामों की तवक्को रखी जा सकती है। आप फितरी तौर पर एक कायद हैं, होशरुबा सलाहियतों के मालिक हैं। इख्तियारात के हवाले से ज़िम्मेदारी उठाने की भला की कुदरत आपके अंदर मौजूद है। दूसरों के एहसासात को अच्छी तरह समझना और इनकी पज़ेराई करना, हमदर्दी, ख़याल आफरीनी और बेहद रहमदिली का मुज़ाहरा करना आपकी शख्सियत का हिस्सा है। ताहम आप में रऊनत है और आप खुशामद पसंद भी हैं। शायद ही आपके मिजाज में जानिबदाराना रवैयों का रुझान भी मौजूद हो। इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।